গুড মর্নিং স্টুডেন্টস, প্রিভিয়াস ক্লাসে আমি আলোচনা করেছিলাম জ্যামিতির সাদৃশ্যর কিছু ইন্ট্রোডকশন, যেটা কি আজ আমি ডিসকশন করব উপপাদ্য এক এবং যেটা কি থেলিস উপপাদ্য, গ্রীকর দার্শনিক তথা গণিতজ্ঞ থেলিস তাঁকর উপপাদ্যক আমি আজ ডিসকশন করা। উপপাদ্য কোশ্চিন ডিপলি পড়ো, এক ত্রিভুজর গোটিয়ে বাহু সহ সমান্তর এক সরল রেখা যদি ত্রিভুজর অন্য দুই বাহুকু দুইটি ভিন্ন বিন্দু ছেদ করে তবে উক্ত সরলরেখা দ্বারা সেই বাহু দুইটি সমানুপাতরে বিভাজিত হুঁতি। অর্থাৎ এটি দেখ, গোটে ত্রিভুজর গোটিয়ে বাহু সহ গোটে ত্রিভুজর এটি মনে কর এবিসি এক ত্রিভুজ, এর গোটিয়ে বাহু সহ সমান্তর করে এক সরলরেখা, মনে কর বিসি সহ সমান্তর করে এক সরলরেখা এল, অন্য দুই বাহুকু দুইটি ভিন্ন বিন্দুরে ছেদ করে। অর্থাৎ যে এল এস সরলরেখাটা এবি ও এসি বাহুকু, মনে কর এবি বাহুকু এক্স বিন্দুরে এবং এসি বাহুকু ওয়াই বিন্দুরে ছেদ করে, ওয়াই বিন্দুরে ছেদ করে, তেবে উক্ত সরলরেখা দ্বারা সেই বাহু দুইটি, অর্থাৎ এই যে এল এস সরলরেখা দ্বারা এই বাহু দুইটি সমানুপাতরে বিভাজিত হুঁতি, সমানুপাতরে বিভাজিত হুঁতি। অর্থাৎ এটি আমি বলে লেখিবা দত্ত, দত্ত ত্রিভুজ এ বি সি রে বিসি সহ সমান্তর করি, সহ সমান্তর করি সরল রেখা এল এল এবি ও এসি বাহুকু এবি ও এসি বাহুকু দুইটি ভিন্ন ভিন্ন বিন্দুরে যথাক্রমে এক্স ও ওয়াই বিন্দুরে ছেদ করে। দেখ, ত্রিভুজ এবিসি রে বিসি সহ সমান্তর করে সরলরেখা এল এবি ও এসি কু যথাক্রমে এক্স ও ওয়াই দুইটি ভিন্ন ভিন্ন বিন্দুরে ছেদ করে, দুইটি ভিন্ন ভিন্ন বিন্দুরে ছেদ করে। এটি প্রামাণ্য কোণ, যেটা প্রমাণ করিবা আমি কোণ না, তবে উক্ত সরলরেখা দ্বারা সেই বাহু দুইটি সমানুপাতরে বিভাজিত হুঁতি। অর্থাৎ এই যে এল এস সরলরেখা এ বাহুত এক সমানুপাতরে, সম অনুপাতরে, যেটা কি সমানুপাতরে বিভাজিত করে। অর্থাৎ এটি আমি প্রামাণ্য, যেটা প্রমাণ করিবা সেটা প্রামাণ্য লেখা যাব। প্রামাণ্য কোণ না, এক্স বাই বি এক্স ইকুয়াল টু এ ওয়াই বাই সি ওয়াই, অর্থাৎ এল এস সরলরেখাটা এবি ও এসি কু সমানুপাতরে বিভাজিত করিব। অঙ্কন করিবাকু অঙ্কন সি এক্স ও বি ওয়াই অঙ্কন করাগলা, সি এক্স ও বি ওয়াই, সি এক্স ও বি ওয়াই অঙ্কন করাগলা। নেক্সট আমি প্রমাণ করিবা, আমি প্রিভিয়াস ক্লাসে ডিসকশন করে যে দুইটি ত্রিভুজর ভূমি যদি গোটিয়ে সরলরেখা উপরে অবস্থান করিব এবং সেমানকর শীর্ষ বিন্দু যদি এক অভিন্ন হব, তবে ত্রিভুজদ্বয় সম উচ্চতা বিশিষ্ট হবে, তবে ত্রিভুজদ্বয় সম উচ্চতা বিশিষ্ট হবে। বর্তমান আমি সেটি লক্ষ্য কর, এটি ত্রিভুজ এ এক্স ওয়াই ও ত্রিভুজ বি এক্স ওয়াই কু লক্ষ্য কর, এ এক্স ওয়াই ও ত্রিভুজ বি এক্স ওয়াই রে এ এক্স ওয়াই ত্রিভুজর ভূমি এ এক্স এবং বি এক্স ওয়াই ত্রিভুজর ভূমি বি এক্স, উভয় ত্রিভুজর ভূমি এ বি সরলরেখা উপরে অবস্থিত এবং উভয় ত্রিভুজর শীর্ষ বিন্দু ওয়াই এক ও অভিন্ন, অর্থাৎ এ এক্স ওয়াই ত্রিভুজর শীর্ষ বিন্দু ওয়াই বি এক্স ওয়াই ত্রিভুজ শীর্ষ বিন্দু মধ্যে ওয়াই, অর্থাৎ উভয় ত্রিভুজর র ভূমি গোটিয়ে সরলরেখা উপরে অবস্থিত এবং সেমানকর শীর্ষ বিন্দু এক ও অভিন্ন, তবে ত্রিভুজদ্বয় সম উচ্চতা বিশিষ্ট হবে, তবে ত্রিভুজদ্বয় সম উচ্চতা বিশিষ্ট হবে। বর্তমানে আমি লিখিবা,
जे त्रिभुज ए एक्स वाई ओ त्रिभुज बी एक्स वाई मध्य रे उभय त्रिभुजर भूमि मध्य रे उभय त्रिभुजर भूमि एक्स ओ बी एक्स ए बी सरल रेखा उपरे अवस्थित एवं उभय त्रिभुजर शीर्ष बिंदु वाई एक ओ अभिन्न अटे त्रिभुज एक्स वाई और त्रिभुज बी एक्स वाई मध्य उभय त्रिभुजर भूमि एक्स ओ बी एक्स ए बी सरल रेखा उपरे अवस्थित एवं उभय त्रिभुजर शीर्ष बिंदु वाई एक ओ अभिन्न अटे अर्थात जो एक्स वाई त्रिभुज ओ बी एक्स वाई त्रिभुजर भूमिटा एक्स ओ बी एक्स ए बी उपर अवस्थित एवं वाई शीर्ष बिंदु उभय त्रिभुजर शीर्ष बिंदु अर्थात एक ओ अभिन्न तेरे त्रिभुज द्वय त्रिभुज द्वय सम उच्चता विशिष्ट हे सम उच्चता विशिष्ट हे अर्थात यदि सम उच्चता विशिष्ट हूँ तेज त्रिभुज द्वयर क्षेत्रफल अनुपात त्रिभुज एक्स वाई क्षेत्रफल बाय त्रिभुज बी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल एक्स बाय बी एक्स इक्वेशन वन ओके नेक्स्ट से देख त्रिभुज एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई मध्य त्रिभुज एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई मध्य त्रिभुज एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई मध्य उभय त्रिभुजर भूमि भूमि यथाक्रमे ए वाई ओ सी वाई एसी सरल रेखा उपरे एसी सरल रेखा उपरे अवस्थित एवं उभय त्रिभुजर शीर्ष बिंदु एक्स एक ओ अभिन्न तेबे त्रिभुज द्वय सम उच्चता विशिष्ट हे तेबे त्रिभुज द्वय सम उच्चता विशिष्ट अर्थात त्रिभुज एक्स वाई क्षेत्रफल बाय त्रिभुज सी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल ए वाई बाय सी वाई ये है इक्वेशन टू क्वेश्चन टू वर्तमान आम देखा बेले जे त्रिभुज बी एक्स वाई बी एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई त्रिभुज बी एक्स वाई देख ये ना त्रिभुज बी एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई उभय त्रिभुजर भूमि एक्स वाई उभय त्रिभुजर भूमि एक्स वाई एवं उभय त्रिभुज समांतर सरलरेखा द्वय मध्य अवस्थित उभय एठी त्रिभुज बी एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई उभय त्रिभुजर भूमि एक्स वाई उभय त्रिभुजर भूमि एक्स वाई एवं उभय त्रिभुज जोड़ा कि बी एक्स वाई और सी एक्स वाई त्रिभुज द्वय बी सी और एल सरलरेखा जोड़ा कि समांतर सरलरेखा द्वय मध्य अवस्थित तेणु
उभय त्रिभुजर क्षेत्रफल समान, उभय त्रिभुजर क्षेत्रफल समान। ये लिखा आम त्रिभुज बी एक्स वाई और त्रिभुज सी एक्स वाई र भूमि एक्स वाई एवं उभय त्रिभुज बीसी और एलए सरल रेखा, बीसी सरल रेखा और एलए सरल रेखा मध्य अवस्थित हेतु त्रिभुज बी एक्स वाई रो क्षेत्रफल इक्वल टू त्रिभुज सी एक्स वाई रो क्षेत्रफल इक्वेशन थ्री, इक्वेशन थ्री, इक्वेशन वन, इक्वेशन टू एवं इक्वेशन थ्री को भल भाव लक्ष्य कर। इक्वेशन टू एवं इक्वेशन थ्री को ये लक्ष्य कर जे इक्वेशन टू ओ थ्री रु देख देख ना त्रिभुज एक्स वाई क्षेत्रफल वाई त्रिभुज सी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल टू ए वाई एक्स वाई। इक्वेशन थ्री आम कौन लक्ष्य कले ना त्रिभुज बी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल टू त्रिभुज सी एक्स वाई क्षेत्रफल, अर्थात जदि इक्वेशन थ्री रु बी एक्स वाई क्षेत्रफल सी एक्स वाई क्षेत्रफल सह सामान होगा तेल एटी आम इक्वेशन दुई में सी एक्स वाई क्षेत्रफल बदल आम बी एक्स वाई क्षेत्रफल लिखिपर त्रिभुज ए एक्स वाई क्षेत्रफल बाई त्रिभुज बी एक्स वाई क्षेत्रफल आम लिखिपर जेहेतु आम एटी प्रमाण कले सी एक्स वाई बी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल टू सी एक्स वाई क्षेत्रफल, अर्थात सी एक्स वाई क्षेत्रफल बदल आम बी एक्स वाई क्षेत्रफल लिखिपर इक्वल टू ए वाई वाई सी वाई। इक्वेशन फोर आम इक्वेशन फोर में कौन पाइले ना त्रिभुज ए एक्स वाई क्षेत्रफल बाय त्रिभुज बी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल टू ए वाई वाई सी वाई। आम इक्वेशन वन पे कौन पाई जे त्रिभुज ए एक्स वाई क्षेत्रफल बाय त्रिभुज बी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल टू एक्स वाई बी एक्स पाई। इक्वेशन फोर आम कौन पाइले ना त्रिभुज ए एक्स वाई क्षेत्रफल बाय त्रिभुज बी एक्स वाई क्षेत्रफल इक्वल टू ए वाई बाय सी वाई, अर्थात वर्तमान आम एठी इक्वेशन वन और फोर रु पाइबा त्रिभुज एक्स वाई रो क्षेत्रफल बाय इक्वेशन वन और फोर रु पाइबा जे एक्स बाय बी एक्स इक्वल टू ए वाई बाय सी वाई, ए वाई बाय सी वाई, अर्थात आम एठी पिले प्रूफ कले जे एल सरल रेखाटा जदि बी सी सह समांतर हो अन्य दुई भाग अर्थात ए बी ओ एससी को दुईट भिन्न बिंदु छेद करे ताले से अन्य दुई भाग को समान उपात रे विभाजित करे, अर्थात एठी हम प्रूफ कले जे एक्स बाय बी एक्स इक्वल टू ए वाई बाय सी वाई, ए वाई बाय सी वाई प्रूफ। ओके पहले यार किसी फर्मुला में मन रखा उपवाद एक को बेस कर अनुसिद्धांत जोड़ा कि आम किसी फर्मुला मन रखा पड़ो। तो देख ये उपवाद एक आम डिस्कसन कले जे गोटे बाहू सहित समांतर कर जो एक सरल रेखा गोटे बाहू अर्थात ये बी सी बाहू सहित समांतर कर एक सरल रेखा एल अन्य दुई बाहू को मन कर दुईट बिंदु छेद कला दुईट बिंदु छेद कला, अर्थात ये ए बी ओ ए सी को एक्स वाई बिंदु छेद कला ताले ये कौन आम प्रूफ कले ना एक्स बाय बी एक्स इक्वल टू ए वाई बाय सी वाई, ये प्रूफ कले आम एक्स बाय बी एक्स इक्वल टू ए वाई बाय सी वाई बोले यही फर्मूला को बेस कर किसी अनुसिद्धांत पाइबा
देख एथिरे नवम श्रेणी रे अनुपात समानुपात रे जोग प्रक्रिया गोटे थिला जोटा कि उभय पार्श्वर आम एक जोग करिबा एटि देख ना एक्स बाय बी एक्स प्लस वन इक्वल टू ए वाई बाय सी वाई प्लस वन अर्थात आम ये कौन कले ना उभय पार्श्वर एक जोग कले उभय पार्श्वर एक जोग कले आम कौन पाइबा देख ना ये बी एक्स कौन आस एक्स प्लस बी एक्स इक्वाल टू ये कौन पाइबा सी वाई ए वाई प्लस सी वाई अर्थात देख ये ना एक्स प्लस बी एक्स एक्स प्लस बी एक्स इक्वाल टू ए बी बाय बी एक्स इक्वाल टू ये कौन देख ना ए वाई प्लस सी वाई बाय सी वाई अर्थात ए वाई प्लस सी वाई ए वाई प्लस सी वाई इक्वाल टू ए सी बाय सी वाई ये मध्य गोटे फर्मूला बिले जोटा कि अनुसिद्धांत यार जे टोटल ए बी बाय बी एक्स इक्वाल टू ए सी बाय सी वाई सेपरी आम एक्स बाय ए बी इक्वाल टू ए वाई बाय ए सी मध्य आम पाई सर्ट फर्मूला गुड़ाक मन रखे ओके आम नेक्स्ट क्लास देखा उपाद्य दुई